فاتحة. بسم الله. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على أول العدد العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. الله وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما بقية الله في الأراضين، صاحب العصر والزمان، خليفة الرحمن، إمام الإنس والجان، الذي بيمنه رزق الورى وبه ثبتت الأرض والسماء. اللهم عجل فرجه الشريف. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أما بعد، فقد قال الله وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تكو مثقال حبة من خردل تكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله، إن الله لطيف خبير. صلوات پڑھیں محمد وآل محمد پر. محمد وعجل فرج. میکسیمائزنگ پوٹینشیل ان اور چلڈرن کے عنوان سے یہ دسویں کڑی ہے، بچوں کی اندرونی صلاحیتوں کو کیسے ابھاریں. چیلنجنگ موضوع ہے، اور ہم نے بتایا تھا کہ اباؤٹ 50 کے قریب گائیڈ لائنس ہیں ایکسپرٹس کی، ان میں سے تقریباً 40 بیان ہو چکے ہیں، اور ہم یہ کوشش کریں گے یہ دو تین راتوں میں یہ ان کو کمپلیٹ کریں. دو چار اور بھی اضافہ ہوں گے، وہ ہم ایڈ کر رہے ہیں، اسلامک پرسپیکٹیو بھی اس میں، خصوصاً قرآن. ہم ہر مرتبہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ آیات بھی کے سہارا بھی اور احادیث کے سہارے سے چلیں. جس آیت کی تلاوت کا شرف مسلسل حاصل کر رہے ہیں، اور پھر گزارش کرتے ہیں ہماری زندگی کو فروٹ فل بنانے کے لیے، با مقصد بنانے کے لیے، روزانہ صبح شروع کریں 10 آیتوں کے ساتھ. اس وقت تک اپنے گیجٹ کو نہ کھولیں جب تک کہ 10 آیتیں نہ پڑھ لیں. قرآن مجید یہ کہہ رہا ہے، فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، جتنا ہو سکے تم قرآن پڑھو. سرکار فرماتے ہیں جو 10 آیتیں پڑھے گا، لَمْ يَكْتُبْ مِنَ الْغَافِلِينَ. ہماری جو ہیڈلیسنس، ہماری غفلت اس طرح کہ مجھے خود معلوم نہیں میں کون ہوں، غفلت ہے. میں کہاں جا رہا ہوں معلوم نہیں ہے، غفلت ہے. یہ کیا زمانہ ہے معلوم نہیں ہے، غفلت ہے. ان غفلتوں سے بیدار ہونے کے لیے قرآن مجید ہے. قرآن یہ شٹرز کو ہٹا دیتا ہے، پردوں کو ہٹا دیتا ہے، انسان حقائق کو دیکھنے لگتا ہے، اور وہ چیز بھی دیکھ سکتا ہے جو مرنے کے بعد یا آخرت میں ہے. اگر انسان وہاں تک پہنچنا چاہے تو بھی پہنچ سکتا ہے. لَتَرَعُنَّ الْجَحِيمِ، قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم علم یقین حاصل کر لو، حتیٰ جہنم کو بھی تم سامنے دیکھ سکو گے. حقیقت یہی ہے، دنیا، اس دنیا میں انسان آیا ہے اس دنیا کو پاٹنے کے لیے، سمجھنے کے لیے. تو عزیزان گرامی، حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں. 31 چاپٹر ہے، 16 آیت ہے. میں نے عرض کیا کہ لقمان پیغمبر نہیں تھے، نبی نہیں تھے، ہی واز اے وائز پرسن، بہت ہی وائز انسان تھا. اللہ نے اس کی وزڈم کو پسند کیا، قرآن کی زینت بنائی، اور 31 سورہ ان کے نام پر ہے.
ये खुद एक सबक है कि रिकॉग्नाइजिंग जिसमें एबिलिटी होती है उसको रिकॉग्नाइज करना चाहिए, कौम और नस्ल का ख्याल नहीं करना चाहिए, उसकी एबिलिटी का ख्याल करना चाहिए। या बुनैया इन्ना इन तक मिथकाल हब्बतिन मिन खरदलिन, हज़रत लुकमान वॉर्न कर रहे हैं एक्शन से मुताल्लिक, और एक्शन का रिफ्लेक्शन और एक्शन का रिएक्शन, इंसान पर सबसे पहले जो एक्शन का रिएक्शन होता उसी पर होता जो एक्शन करता है, जो एक्ट करता है। वॉर्न कर रहे हैं अपने अमल पर बहुत होशियार रहो। या बुना इन्ना इन तक मिथकाल हब्बतिन मिन खरदलिन, तुम्हारा अमल कितना ही मैन्यूट, बहुत ही कम, इतना कि जो राई के दाने के बराबर क्यों ना हो, मस्टर्ड सीड के बराबर क्यों ना हो, अगर तुमने अंजाम दिया ये काम पत्थरों पर या आसमानों पर या ज़मीन पर, या अति बेहल्ला इट विल रिफ्लेक्ट यू, तुम पर असर होगा, बाउंस बैक होगा, तुम ही फर्स्ट डायरेक्ट अटैक में उसके आओगे। किसके अटैक में? खुद अपने ही अमल के अटैक में आओगे। अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। अगर अच्छा अमल है तो अच्छा अमल रिफ्लेक्ट करेगा, अगर बुरा अमल है तो बुरा करेगा। ये सब आपके इख्तियारात में है। मौला अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम व आली, ये हदीस मैं समझता हूँ हर हदीस को सोने के हरूफ में लिखना चाहिए। इस हदीस को भी बहुत एन क़ियामत है। इंसान व्हाट इट इज़, क्या है इंसान? कुरान ये कहता है कि लक़द करमना बनी आदम, हमने इंसान को मुकर्रम किया है, यानी अफजलियत बख्शी है सारी यूनिवर्स है, सबसे बड़ा इंसान है। इस कायनात की जो गैलेक्सीज हैं, बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज हैं, उसके पैदा करने के बाद अल्लाह ने फ़ख्र नहीं किया, लेकिन जब इंसान को बनाया फ़तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, ज़ाते परवरदिगार अपने ही ज़ात पर फ़ख्र करता है, बाबरकत है वह ज़ात जो बेहतरीन क्रिएटर्स में क्रिएटेड क्रिएटर है। इसको समझना बहुत ज़रूरी है। वो क्या है करामत नफ्स, सेल्फ रेस्पेक्ट वो अलग मौजू है, कभी इंशाल्लाह आप कहीं ना कि मैंने कहीं पढ़ा है अशरा, सेल्फ रेस्पेक्ट करामत नफ्स बहुत ही अहम अशरा है, बहुत अहम बातें हैं। वो करामत नफ्स क्या है? मौला अमीन इशारा फरमाते हैं, अतज़अम अंत जुर्मुन सगीरु फीकंत व आलम अकबरु, क्या तुम ख्याल करते हो कि तुम छोटा सा जुर्म हो, यानी नेवर फील कि यू आर स्मॉल। ये बेहतरीन तरीक़ा है बच्चों की सलाहियतों को उभारने के लिए, इंसानी सलाहियतों को उभारने के लिए। मैं गरीब हूँ, मैं एक यतीम हूँ, मैं एक छोटा हूँ, मैं कहाँ बड़े लोगों के साथ, मौला सबको एक निगाह से कह रहे हैं, सबको एक ही कह रहे हैं। इंसान अगर है इंसान, क्या तो ख्याल करता है, जाम करता है, असेस करता है, तुम ये ख्याल करते हो कि तुम छोटे हो? ना, ये यूनिवर्स छोटी है, तुम बड़े हो। वो क्या चीज़ है बड़पन जो इंसान में, जिसको कुरान करामत नफ्स कहता है? उस करामत नफ्स तक पहुंचना गोल है इंसान का। तो आज हमारी गुफ्तगू जो है, ये जो पोटेंशियल तलाश करना है, वो पोटेंशियल किसी गोल की तरफ है। मसलन बच्चा जो है पढ़ते हुए समझ रहा है स्मार्ट है, साइंसदान बनेगा, डॉक्टर बनेगा, कोई भी एक प्रोफेशन हासिल करेगा, कामयाब रहेगा, उसको एक जहद देना ज़रूरी है कि कामयाबी क्या है, मेयार ए कामयाबी, क्राइटेरिया ऑफ सक्सेस, ये इतना अहम है। ये डिस्टिंग्विश करता है इस्लामिक एजुकेशन और सेक्युलर में, ये दोनों अलग अलग एंटिटीज़ हैं। मैं जो शरीकतुल हुसैन में अशरा पढ़ रहा हूँ, उसमें इस्लामी तालीमात बिलमकाबिल सेक्युलर, इस्लामिक एजुकेशन वर्सेस सेक्युलर एजुकेशन, वो भी इससे रिलेटेड है। मैं गुजारिश करता हूँ आप लोग मौका हो तो सुने, खुसूसन यहाँ के टीचर्स अलमुर्तज़ा के जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं, अगर हो सका तो देखें। उसमें बहुत कोशिश की गई है कि जो टगाफार है वो काहे की है, किस चीज़ की है। अगर हम समझें आज की दुनिया इतनी इम्बैलेंस हो चुकी है कि आज हम देखें यूएनओ की रिपोर्ट पढ़ें तो दिल खून के आंसू रोता है। अगर इंसान है, अमेरिका में सिर्फ 1% लोग के पास 99% की दौलत एक तरफ है, 1% के हाथ में जो दौलत है एक तरफ है। वर्ल्ड वाइड
2% دنیا میں لوگوں کے ہاتھ میں دولت ہے, بقیہ دو کے ہاتھ میں دولت نہیں ہے. یہ جو امبیلنس ہے اس کو بیلنس کیسے کیا جائے ایک چیلنج ہے. یہ امام حسین کا انقلاب علیہ الصلاۃ والسلام. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. معلوم ہے آپ اینٹیٹی ہو. صلوات پڑھیں آخری صف تک انشاءاللہ. اللہ امام علیہ الصلاۃ والسلام کا انقلاب بھی اسی جانب ہے. انسانی معاشرے کو زیارت اربعین کا ٹکڑا میں نے اشارہ کیا تھا, لِيَسْتَنْقَذَ عِبَادَكَ عَنِ الْجَهَالَةِ. امام نے زیارت اربعین بہت ہی موثق مومن کی نشانی میں سے ایک نشانی, ماشاءاللہ 20 ملین لوگ پیدل جا رہے ہیں, ماشاءاللہ زندہ باد لبائی کیا حسین, کتنا خوبصورت. وہاں جانے کے بعد کوئی مقصر نہیں ہے, کوئی مولائی نہیں ہے, کوئی ملنگی نہیں ہے, سب ایک ہی جملہ کہتے ہیں لبیک یا حسین. اس سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے. وہاں پر کیا ہے حقیقت, کیا ہے اربعین کی, بدل مہجتہ فیکا. اے پروردگار, حسین نے اپنا سب کچھ دے دیا. کیا دیا امام حسین نے, ذرا غور کریں گے تو دل ہل جاتا ہے. مصائب نئے نئی باتیں سن کے رونے کا نام نہیں ہے, احساس کا نام ہے, سینس کرنے کا نام ہے کہ حقیقت کیا ہے. امام حسین نے کیا چیز دیا, عزالت کن میں مقام کم و مرات کم التی رتب کم اللہ. آپ کے اسٹیٹس سے آپ کو گرانے کی کوشش کی گئی, یعنی امام کا جو مقام ہے اس پر حملہ کیا گیا. بہرا وہ الگ ہی موضوع. اس کے بعد آگے بڑھ کر کے جو زیارت کا ٹکڑا ہے, کیوں دی یہ قربانی, کیوں دیا قربانی مولا امام حسین نے, لِيَسْتَنْقَذَ عِبَادَكَ. عجیب و غریب ہے, یعنی یونیورسل ہے. شیعوں نے امام حسین کو اپنے ہی پاس قید کر لیا ہے. امام حسین شیعوں کے نہیں ہیں, امام حسین انسانیت کے لیے ہیں, انسانوں کے لیے ہیں. انسان کو بیدار تو ہو لینے دو, ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. کس بات پر پکارے گی قوم, وہ کیا نقطہ ہے, یہ نقطہ ہے, لِيَسْتَنْقَذَ عِبَادَكَ عَنِ الْجَهَالَةِ. یہاں پر یہ نہیں کہہ رہا ہے زیارت, یہ ٹکڑا نہیں ہے, لِيَسْتَنْقَذَ شِيَعَتَكَ, آپ کے شیعوں کو ابھارنے کے لیے. نہ بندگاؤں نے پروردگار, کالے گوڑے گورے, امیر غریب, ہر انسان کو بلند کرنے کے لیے امام حسین نے قربانی دی ہے. لِيَسْتَنْقَذَ, کہاں سے, جہالت سے نکال کر, اندھے پن سے نکال کر, گمان سے نکال کر, شک و وہم کی دنیا سے نکال کر, یقین کی دنیا تک پہنچانے کے لیے امام حسین نے ایک بربادی سے بچا کر ہدایت کے دروازے پہ کھڑا کر دیا. اس کا سمجھنا, اس کا ادراک کرنا, اس کا سمجھنا, اس پر عمل کرنا ہمارا چیلنج ہے. ماشاءاللہ امام کے نام سے 1400 سال بعد یہ کیا خون تھا پاکیزہ کہ ہمیں سونے نہیں دیتا, کہ ہمیں نکلنا ہے. کم از کم اگر عشرہ نہیں جا رہے ہیں تو 7ویں سے نکلنا ہے, اگر نہیں جا رہے ہیں 8ویں سے نکل رہا ہے, مگر روز عاشورہ ایسا دن ہے کہ کتنا ہی کیوں نہ ہو, مجھے آج دیکھنا ہے کہ حسین کی قربانی کیا ہے. وہ کیا چیز ہے جس نے انسانی ذہن کو سونے نہیں دیا اور نہ دے گی, وہ کون سی چیز ہے, یہی ہے قربانی. لیستن کا یونیورسالٹی, کمیونل نہیں ہے انقلاب کربلا, یونیورسل ہے. اس یونیورسٹی کو, اس یونیورسل میسیج کا سمجھنا بہت ضروری ہے, اس کی یونیورسلٹی کا باقی رکھنا بھی بہت ضروری ہے. یہ گول جو ہے, کیا ہے انسان کا گول, انسان کا گول ہے جہالت علمی, جہل علمی اور جہالت عملی. ماشاءاللہ ایک آدمی ڈاکٹر ہو گیا, ایک آدمی مولوی ہو گیا, ایک آدمی کچھ ہو گیا. بہت اچھا جملہ ہے فارسی میں, ملا شدن آسان, انسان شدن مشکل. ممکن ہے کہ ملا ہو جائے مگر انسان ہونا مشکل ہے, انسان ہونا بہت مشکل ہے. گول انسان کا انسان ہونا ہے. بہت اچھے اشعار, ایک رباعی ہے بہت ہی خوبصورت, ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. اللہ اکبر.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala. डॉक्टर बन गया इंसान नहीं रहा, मौलवी बन गया इंसान नहीं है, और आगे बढ़ते चले जाइए सीए बना मगर इंसान नहीं रहा। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना। अल्लाह से गोल ऑफ लाइफ, अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, यानी अल्लाह से करे दूर तो डॉक्टर भी फितना, अल्लाह से करे दूर तो मौलवी भी फितना, अल्लाह से करे दूर तो वो बड़े बड़े भी फितना, अल्लाह से करे दूर तो कनाडा भी फितना, अल्लाह से करे दूर तो अमेरिका भी फितना, अल्लाह से करे दूर तो पाकिस्तान भी फितना। तो मेयार क्या है? अल्लाह। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी फितना। अगर इमलाक अल्लाह से दूर कर दे, औलाद अल्लाह से दूर कर दे, जागीर अल्लाह से दूर कर दे, फितने। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी फितना, नाहक के लिए उठे तो तलवार भी फितना। तलवार नाहक के लिए उठी है तो फितना है, तलवार है कि नाहक के लिए उठे तो तलवार भी फितना, तलवार है क्या नारे तकबीर भी फितना। यानी इतनी जुरत सिवाय अकबाली के कोई कर नहीं कर सकता, यानी तकबीर भी अगर अल्लाह के लिए नहीं है तो फितना है। इसका जुमला मौला हम इमाम हुसैन ने दुआए अरफा में हज़ारों जाने कुर्बान मौला ने गिनाया है, फ्रॉम वेयर, क्या क्या तेरी इनायतें परवरदिगार, मैं कुछ नहीं था, कहाँ से शुरू किया, गिनाते जाते हैं मौला, एक एक उज्व का नाम लेते, आखिर में कहते हैं मौला मल्लदी फ़कदा कमा वजदा, मल्लदी वजदा कमा फ़कदा, परवरदिगार जिसने तुझे खो लिया उसके पास क्या है, है जिसने तुझे खो लिया उसके पास क्या है, जिसने तुझे पा लिया उसने खोया क्या है। तो गोल ऑफ लाइफ हमारे पास ये चीज़, एजुकेशनिस्ट सेकुलरिज्म सेकुलर दुनिया ये बताती नहीं है, अगर वो बताती तो इतने लुटेरे नहीं होते। देखिए 1% 2% दुनिया की दौलत एक तरफ हो, 2 बिलियन इंसान एक लुकमे के एक सही खाने के लिए एक रोज़ाना मोहताज हों, आज यमन गरीबों यतीमों पर बमबारी हो रही हो, लेकिन कुदरत का इंतज़ाम ऐसा है जिनके पास चप्पल नहीं है, जिनके पास फौजियों के पास सही लिबास नहीं है पहनने के लिए, अल्लाह उनको कामयाबी दे रहा है इसलिए कि इनके पास भरोसा है, उनके पास कुछ और है। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। वाजिल फराजम, गोल का बच्चों को इंस्पायर करना ज़रूरी है, तुम बनो जो भी बनना चाहते। बच्चे मैंने उम्र देखते हैं, मेरे बच्चे भी जब बढ़ रहे थे, कोई कह रहा था साइंटिस्ट, कोई कह रहा था डॉक्टर, कोई कह रहा था पुलिसमैन, इस तरह से जब बढ़ते हैं तो हर एक जैसे जैसे पुख्ता होता जरा जाता है तब वो एक आहिस्ता आहिस्ता वो किसी एक मंजिल तक आता है। लेकिन इस्लाम ये कहता है गोल इंसान का क्या होना चाहिए। मैं एक और एक जुमले से फ़ायदा उठाऊंगा ताकि ये आसानी से समझ में आ जाए। मौला अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मुहम्मद वाजिल फरदम, यानी मौला की कामयाबी का अंदाज़ा कोई कर ही नहीं सकता। मैं तो ये मिसाल देता हूँ अपने ज़बान में आज के बच्चों जवानों के जहनों को समझ जाने के लिए। मौला को बहुत से शील्ड मिले, बहुत से शील्ड मिले। सबसे पहले पैदा कहाँ हुए? खाने काबा में, ये बड़ा शील्ड मिला। मस्जिद में जाते हैं तो इबादत पीछे रह जाती है, अली आगे बढ़ जाता है, शील्ड मिला। आबिद मैदान में जाता है तो मुजाहिद, शील्ड मिला। बरअज़ल ईमान कुल्ले, ईमान कुल का शील्ड मिला जंग खंदक में। इतने ज़िंदगी में शील्ड मिले मगर मौला ने किसी पर फख्र नहीं किया, लेकिन जब ज़रबत लगी फुज तो व रब्बिल काबा, यानी मेरी कामयाबी जो है क्या थी? कामयाबी ये नहीं थी कि मैं बिस्तर मर्ग पर मर जाता, अब जो मेरी कामयाबी है शहादत की है, यानी मेरी सबसे बड़ी कामयाबी अल्लाह की जात से मुलाकात इस आलम में जबकि खून बह रहा हूँ। फुज तो व रब्बिल काबा, जिसके माने कि पूरी ज़िंदगी जिसकी कामयाबी है। तो मुस्लिम मुसलमानों के लिए सबसे बड़ा जो तोहफा है वो है
इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैही राजिऊन। हम ये समझते हैं सिर्फ ये मरने वाले के लिए, नहीं, ये बेहतरीन गोल है। हमारा गोल होना चाहिए गोल, चुनाचे क्या गोल, अल्लाह। मौला फरमाते हैं इमाम हुसैन, अगर वो गोल नहीं है तो तुम्हारे पास कुछ नहीं है। माइनस अल्लाह इज इक्वल टू एवरीथिंग इज माइनस, अगर प्लस अल्लाह है तो एवरीथिंग इज प्लस। मल्लदी फकदका मा वजदा, जिसने तुझे खो लिया उसके पास क्या है, यानी माइनस अल्लाह कुछ भी नहीं है। बच्चे को मैं प्लस अल्लाह पर काम करना है। कैसे? मसलन डॉक्टर बन गया। एक आयत का और सहारा लेता हूँ, एक दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। सूरह यूसुफ की आयत है, पूरा किस्सा सुनाने के बाद 100 आयत तक हजरत यूसुफ का किस्सा है। आगे बढ़कर फिलॉसफी ऑफ दी किस्सा, ये किस्से की फिलॉसफी क्या है, उस पर ये आयत है। वमा यूमिनु अक्सरुहुम इल्ला वहुम मुशरिकून, अजीब व गरीब आयत है। मेजॉरिटी मोमिनीन मुशरिक, कुरान कह रहा है मेजॉरिटी मोमिनीन जो है, वमा यूमिनु अक्सरुहुम, अक्सर मेजॉरिटी, अक्सर मेजॉरिटी मोमिनीन की मुशरिक है। क्या माने हैं? मसलन मैं खुदा ना खासा बीमार हुआ, हॉस्पिटल गया और मुझे शफा मिली, डॉक्टर के सामने गया, डॉक्टर साहब अगर आप ना होते तो मैं मर गया था, शुक्रिया अदा करना चाहते हैं आपने मेरी जान बचा ली, ये जो है शिर्क है। आप ये कह सकते हैं डॉक्टर साहब अल्लाह ने मुझे आप जैसा तोहफा दिया, आपके ज़रिए से मुझे शफा मिली, ये क्या है, तौहीद वाली शुक्र है। ये नहीं कि डायरेक्ट आप ये किसी से कहें। तो इसीलिए इस्लाम वार्न करता है कि तौहीद के रास्ते में बीच में जो वसायल हैं, वसायल के माने मीन्स हैं, ये मीन्स तुम्हारे कहीं तौहीद ना बन जाए। एक जुमला कहूँगा बहुत ही अच्छी तरह से, ज़रा ख़तरनाक जुमला है, याद रहें, आइडियल शुड नाट बी आइडल। कहने दे, समझने की कोशिश कीजिए, आइडियल रसूलुल्लाह आइडियल है हमारे लिए, नमूना है, मौला अली आइडियल हैं, इमाम मासूमीन में आइडियल हैं, ये तमाम पैगंबरान आइडियल हैं हमारे लिए, लेकिन क्या वो हमारे आइडल हैं? नहीं। ये जो किसी खतीब ने कह दिया, अली ने फरमाया अना आबदुन व महबूद, अस्तगफिरुल्लाह, अली ऐसा कह ही नहीं सकता जिसके दरवाजे से हज़ार तकबीरों की आवाज़ें आती हैं, वो ये नहीं कहता कि मैं महबूद हैं। अली ऐसा आब्द है, ऐसी बंदगी उसने अता की है जिस पर खुदा ने खुदाई दी है। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं दो मिसालें दूंगा कुरान से, एक कुरान से एक मिसाल। अल्लाह ने अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, इताअत करो अल्लाह की, रसूल की, उलुल अम्र की इताअत। मगर या अय्युहन्ना सुअबुदु रब्बकुम, ए इंसानो अल्लाह की इबादत करो। यहीं पर फ़र्क मालूम हो गया, अल्लाह की इबादत इनकी इताअत। इबादत और इताअत एक नहीं होते, इबादत और इत्तबा एक नहीं होती। जाने हमारी कुर्बान दे और एग्जाम्पल फॉर अस, वो हमारे लिए नमूना है, लेकिन वो हमारे खुदा नहीं है, वो हमारे माबूद नहीं है। यहीं पर खिताबत में चक्कर में नहीं जाना चाहिए, हकायद में कुरान कह रहा है वमा युमिनु अक्सरुहुम इल्ला वहुम मुशरिकून। हत्ता डॉक्टर भी, हत्ता मौलवी भी, ये जो मैं बोल रहा हूँ, ये बोलने की कुव्वत जो पैदा हुई है, अगर मैं ये समझूं कि मैंने ये टैलेंट हासिल कर लिए, शिर्क है, बड़ा शिर्क है। कहाँ से? मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, اللهم صل على محمد وعجل فر, मौला क्या फरमाते हैं, कम मिन कबीह सतरता, कम मिन फौदह मिन अलबलाओ अकलता, कम मिन मकरूह दफाता, कम मिन थनाओ इन जमील लस्त अहलन लहू नशरता। मौलाना गाड़ी चला रहा था मैं, अगर मैं ब्रेक नहीं मारता तो यहाँ तक नहीं पहुँचता, अगर ऐसा नहीं मोड़ा होता तो ऐसा नहीं होता था, बाइक पे आ रहा था मैं, अगर यूं उछलना नहीं होता मेरे ऊपर गाड़ी चली गई होती, मैं मौला फरमाया परवरदिगार कितनी बलाओं से तू ने बचा लिया। आज रोज़ाना जब मैं बच रहा हूँ, मैं समझ रहा हूँ ये मैं स्मार्ट हूँ बच रहा हूँ, नहीं, अंदर मेरे बॉडी में डिफेंसिव मैकेनिज्म है, रोज़ाना कितना ही अटैक हो रहा है, ये अल्लाह का निज़ाम है जो रिपेल कर रहा है।
कम मिन कभी हिन सतरता कम मिन फौद हिम मिन अलबलाए अकलता। और आइए तमाम खुतबा, तमाम मौलवी हजार, तमाम शोहरत याफ्ता अफराद के लिए ये जुमला है मौला, कम मिन सनाइन जमीलिन लस्त अहलल लहू नशरता। परवरदिगार ये सुभान अल्लाह भी लोग जो बोल रहे हैं मेरी हैसियत नहीं है, तू बुलवा रहा है, इससे ज़्यादा क्या, इससे क्या होता इंसान में, जिसको कहते हैं हम लोग किसी अच्छे सक्सेसफुल इंसान से मिलते हैं जब उसके हम्बलनेस को देखते हैं तो क्या कहते हैं हम लोग, ये सो डाउन टू अर्थ, ये कितना आसान सीधा साधा इंसान है, उसकी तारीफ करते हैं, ही सो डाउन टू अर्थ। डाउन टू अर्थ के माने क्या हैं, वो अपने आप को हम्बल समझता है, मैं कुछ भी नहीं हूँ, एक छोटा सा काम करता हूँ, मेरे पास कोई अहमियत नहीं है। ये डाउन टू अर्थ अगर अल्लाह तक पहुँच जा रहा है तो बहुत कामयाब है, लेकिन उसके अंदर भी कुछ अगर कीड़ा है तो परेशानी है। कुरान ये कहता है कि वमा युमिनु अक्सरुहुम इल्ला वहुम मुशरिकून। तो गोल का बच्चों के सामने मुअय्यन करना, व्हाट इज़ द गोल, किससे पूछें गोल क्या है, खुद कुरान से पूछें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमिनन्नास मन यश्री नफ्सहु बितगा मर्दातिल्लाह। और इंसानों में कुछ ऐसे हैं जो काहे के लिए अपनी जान देते हैं, अल्लाह की रजा के लिए। तो गोल क्या होना चाहिए, सीकिंग प्रॉक्सिमिटी ऑफ अल्लाह सुबहाना व तआला, सीकिंग प्लेजर ऑफ अल्लाह सुबहाना व तआला, यानी इंसान का रज़ाए हक तक पहुँचना उसकी कामयाबी है। जब पहुँच जाता है फुज़्तु व रब्बिल काबा, तो हायर गोल, इसलिए कहा जाता है शूट एट स्टार यू विल रीच योर एम, अपने एम को बुलंद दूर रखो, बहुत बुलंद रखो। तो इससे बुलंद क्या हो सकता है कि हमारी पूरी तमन्ना काहे के लिए है कि अल्लाह के लिए। अब उठा करके कुरान की आयत पढ़िए, यूफून बिन नजर व यखाफून यौमन कान शर्रहु मुस्ततीरा व युतअमून अत्तआम अला हुब्बिही मिस्कीनन व यतीमन व असीरा। ये अहले बैत ने सब कुछ दे दिया, रोटियां दे दी, भूखे रह गए, काहे के लिए, इन्नमा नुतअमुकुम लिवजहिल्लाह, काहे के लिए खिलाया, टू रीच टू द प्रॉक्सिमिटी ऑफ अल्लाह, काहे के लिए, टू सीक द प्लेजर ऑफ अल्लाह सुब्हानहु व तआला, अल्लाह के प्लेजर को सीखने पहुँचने के लिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पूरी कुर्बानी काहे के लिए, तरकतुल खल्क़ कुतलक तरकतुल खल्क़ तुर्रन फी हवा, परवरदिगारा मैंने सब कुछ तेरी मोहब्बत में छोड़ दिया, मैंने नथिंग एल्स आई वांट, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, तेरी प्रॉक्सिमिटी चाहिए। व्हाट इट इज़, ये बड़ा सब्जेक्ट है मेरे, आज ये टॉपिक से नहीं है। बच्चों को हायर गोल में रखना है, यकीनन बेटा डॉक्टर बनो, यकीनन तुम साइंटिस्ट बनो, यकीनन जाबिर इब्न हय्यान बनो, बू अली सीना बनो, मकसद तुम्हारा रज़ाए इलाही होना चाहिए। रज़ाए इलाही, रज़ाए इलाही के लिए स्ट्रगल करना पड़ता है, आपके नफ्स को मारना पड़ता है, आपको झुकना पड़ता है, आपको सेक्रीफाइस करना पड़ता है, आपको हर चीज़ नहीं मिलती, ना मिले दुनिया में, लेकिन जब आवाज़ आए या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, इतने थके थके सलवात मत पढ़िए, बहाल बिस्मिल्लाह इंशाअल्लाह सलवात पढ़े मोहम्मद जैसे ही हमने गोल को मुअय्यन किया, चूंकि हायर गोल है, तब ये रास्ते में जो मीन्स हैं, मीन्स मौलवीगिरी, डॉक्टरी, सीए, जितने भी प्रोफेशंस हैं, ये मीन्स हैं वहाँ तक पहुँचने के लिए। अगर मैं कामयाब हो रहा हूँ, इसके माने कि इसका गोल मेरी कामयाबी का क्या है, सिर्फ ये कि खुदा राज़ी हो जाए। खुदा की रजामंदी कहाँ पर है, खुदा की रजामंदी दो चीज़ों पर बताइए, सबसे अहम चीज़, बुनियादी चीज़ है, खुदा किस चीज़ से राज़ी होता है। सरकार ने रिसालत के कलमे से पहले जिस चीज़ का कलमा पढ़ाया वो सदाकत व अमानत, सदाकत व अमानत, सच्चे इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाह वअज्जिल तुअल्लिमु सिद्क क़ब्ल अल हदीस। अच्छी भैया, बोलने से पहले सच सीखो,
जबान खोलने से पहले सच सीखो। सच सीखने की क्या ज़रूरत है? तो मालूम है सच के भी कुछ उसूल हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनका सीखना बहुत ज़रूरी है। बोलने से पहले, जबान खोलने से पहले सच सीखो। हमारे पास बोलने से पहले हम ये सोचते हैं कि ऐसा जुमला ऐसा बोलूँगा ताकि मेरा काम ऐसे बन जाए, यानी पहले से प्लानिंग हो रही है झूठ बोलने की। और झूठ बोलने का यानी ऐसा करूँगा कि तौरिया हो जाए, फिर भी ये बताऊँगा कि मैं झूठ नहीं बोला, मैं सिर्फ ऐसे जुमले मैं बोला ताकि मेरा काम हो जाए, ये नहीं। इसलिए मौला फरमाते तअल्लमो सिद्क, पहले अपने आप को सच सिखाओ, सच बोलना सिखाओ। क्या माने कि जापान नंबर वन हो जाए ऑनेस्टी में, मुसलमान पीछे रह जाए। जब तक हम लोग इस दीन को प्रैक्टिकल अपने लाइफ में नहीं लाएंगे, उस वक्त तक ये दीन सिर्फ ज़बानी जमा खर्च होगा। एक हदीस है, मैं बाज़ वक्त पढ़ते हुए हदीस को मैं अपने लिए रोता हूँ, मैं आपको बयान भी नहीं कर सकता, मगर है हदीस मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलात वस्सलाम, अद्दीन, ये दीन लईकुन, लफ्ज लईक, लईका कहते हैं, अगर मैं ट्रांसलेशन आज के नौजवान आज की ज़बान में करूं, च्युइंगम। दीन जो है च्युइंगम है लोगों के मुंह में। च्युइंगम जब खाता है इंसान कब तक चाँपता है? जब तक उसमें मिठास होती है। जब मिठास ख़त्म हो जाती है क्या कर देता है? थूक देता है। मौला फरमाते हैं दीन भी लोगों के ज़बान में वो च्युइंगम है, जब तक उससे फ़ायदा होता रहता है अल्लाह रसूल बोलते हैं। मौला फरमाते जैसे ही इम्तिहान शुरू होता है कलीलुद्दयानीन, इम्तिहान के वक्त सारे का सारा दीन ख़त्म हो जाता है। इंसान को चाहिए कि दीन को हकीकत बनाए, न कि च्युइंगम बनाए, जब ज़रूरत पड़ी उसको ले लिया ना। इसीलिए इम्तिहान में कामयाब हूँ। हर एक बच्चे का हालत वेरिएशन रखती है, हर एक के बच्चे की हालत सही नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि हर एक के पास घर हो, हर एक के पास ये हो। तो बच्चों को कभी ये एहसास नहीं देना है कि मींस की वजह से, अच्छे घर की वजह से कामयाब हो गए तुम। ऐसे स्टोरीज पढ़ाना है, ऐसे हमारे पास हिस्टोरिकल मालूम है, जैसे बहुत से लोग ऐसे हैं जो बाहर की लाइट से स्ट्रीट लाइट के अंदर बैठ के पढ़ के कामयाब हुए हैं। अब तारीख उठा करके, बात ऐसे हों की तारीख उठा करके देखिए तो पता चल रहा है कि तालीम के लिए, कामयाबी के लिए हम लोगों को ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास हर चीज़ मौजूद हो। क्या चीज़ की ज़रूरत है? वो ज़रूरत यह है, तेरे दरिया में तूफ़ान क्यों नहीं है, तेरे दरिया में तूफ़ान क्यों नहीं है, खुदी तेरी मुसलमान क्यों नहीं है। तवज्जो, खुदी के माने योर विल शुड बी मुसलमान। जो फ़लसफ़ा खुदी को इकबाल ने पेश किया, फ़िलासफ़ी ऑफ विल, यही है, तेरे दरिया में तूफ़ान क्यों नहीं है। अगर तू दरिया है उसमें तूफ़ान होना चाहिए, मौजें होना चाहिए, हवा होना चाहिए, तलातुम होना चाहिए। तेरे दरिया में तूफ़ान क्यों नहीं है, खुदी तेरी मुसलमान क्यों नहीं है, अबस है शिकवाए तकदीर यजदा, तो खुद तकदीर यजदा क्यों नहीं है। मेरी तकदीर फूटी, मेरी तकदीर फूटी, मेरी तकदीर फूटी, ज़रा परेशान हो गए तो हजरत किसके पास जाते हैं? आमिल फलां, आमिल फलां। मेरी बहनें सुने अच्छी तरह से, मैं बहुत ही ख़तरनाक जुमला है मगर है ख़तरनाक, मगर है ये दुनिया की। मैं पहला साल जब आया कराची को 24 साल पहले, एयरपोर्ट से लेकर अपने मेज़बान के घर तक रास्ते में आमिल कामिल फलां, आमिल कामिल फलां, आमिल कामिल फलां। उस रात मैंने मजलिस पढ़ी, गाफिल कामिल फलां, गाफिल कामिल फलां। अगर जिसके पास अल्लाह हो वो दरबदर फिरे, जिसके पास 54 दुआएं सहीफ़े कामिला में हो वो दरबदर फिरे, जिसके पास मौला के दुआएं मौजूद हैं वो दरबदर फिरे, जिसके पास कुरान मौजूद हो वो दरबदर। अरे भाई, तुमको जाने की ज़रूरत है। अगर तुम हकीकत में तुम विल रखते हो, तुम खुद अल्लाह की हकीकत हो। अजीबोगरीब बयान करते हैं, तेरे दरिया में तूफ़ान क्यों नहीं है, खुदी तेरी मुसलमान क्यों नहीं है, अबस है शिकवाए तकदीर यजदा, तो खुद तकदीर यजदा क्यों नहीं है। तू हो जा तकदीर, तेरे हाथों की लकीरों को तू चेंज कर, तुझे खुदा ने इतना इख्तियार दिया। वो इंतज़ार करता रहता, शिकार आएगा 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 आएगा, पहली हमारी औरतें चले जाती, ज़रा परेशान हुई, ओ मौली साहब, अल्लामा साहब,
चारों तरफ से बंद हो गया है, बेटी की शादी, ओहो हो हो, क्या नाम है आपका, आपके वालिद का नाम क्या है, माँ का नाम क्या है, आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, वो आपको फांसता है, फांसता है, फांसता है, ओहो हो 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 हो, चारों तरफ से बंद गया है आपके घर में, ये परेशानियाँ हैं, ये तो हर घर की परेशानियाँ हैं, हर घर की परेशानी है। अच्छा कैसे खुलेगा, क्या मुझे 10,000 दे दो मैं खोल दूंगा, आपका खुले ना खुले उसका तो खुल गए। ये हकीकत है, ये हमारे पास रियलिटी है। आपको मैंने कई मरतबा बताया कि अमेरिका जो है तावीज़ों के जरिए से कामयाब नहीं हुआ, लेज़र गाइडेड मिसाइल उनके पास मौजूद हैं, ब्रेन को वो खरीदते हैं, और एक चक्कर शुरू हुई, उठे बैठे इस्तखारे, मौलाना इस्तखारा देखिए कुरान का देखिए, मैं पूछता हूँ क्या कुरान पढ़ा आपने, मौलाना क्यों आप क्यों, यू व्हाई यू पुट मी ऑन स्पॉट मौलाना, आज आपने कुरान पढ़ा क्यों, इस्तखारा, प्लेन उड़ रहा है, उड़ने से पहले क्या प्लेन दे इस्तखारा देखता है, पूछिए, तवज्जो बहुत अच्छी तरह से याद रख लीजिए, इस वक्त हम लोग बैठे हुए हैं, गूगल में जाइए देखिए हाउ मेनी प्लेन्स ऑन द एयर नाउ एट दिस मोमेंट, मैं राउंड अप कर रहा हूँ, 10,000 प्लेन्स ऊपर हैं इस वक्त, हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं, 10,000 प्लेन हैं, कितने पैसेंजर हैं, 1.5 मिलियन पैसेंजर एयर पे हैं, कोई पायलट उड़ने से पहले इस्तखारा नहीं देखा, फ्लाइट इंजीनियर को बुलाया गया, चेक करने के बाद वो सर्टिफिकेट दे तो उड़ाऊंगा, अकल को इस्तखारा बनाइए, आपके रीजनिंग को इस्तखारा बनाइए, गलत क्यों बातों, इस्लाम को क्यों हम लोग इस तरह से यूज कर रहे हैं जो सही नहीं है, क्या मौलाना इस्तखारा नहीं देखना चाहिए, हत्ता लड़कियों के शादियों के लिए खुदा के लिए कभी इस्तखारा मत देखिए, अगर इस्तखारा सही है तो लोग पूछते हैं फिर तलाक क्यों हुआ, अगर इस्तखारा सही है कुरान, ये इस्तखारे की चक्कर नहीं है, आपके विल की चक्कर है, आपके इरादे की चक्कर है, मुझे इसके साथ रहना है, कुछ भी हो जाए मुझे इसके साथ रहना है, सरकार ने किसी को तलाक नहीं दिया, मैं भी किसी को तलाक नहीं, सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद, ये हकायक दीन है, इनको एक्सप्लोर करें आप लोग, कोशिश करें समझें, ऐसे नहीं क्या समझ नहीं सकते, हम लोग चाहते हैं कुछ भी ना हो कामयाबी हो जाए, आई नो नीड टू नथिंग, ये नहीं हो सकता, कामयाबी के लिए स्ट्रगल करना पड़ता, टाइम टेबल बनाना पड़ता, टाइम टेबल के बाद उस पर स्ट्रिक्ट होना पड़ता है, आपके स्टडी में स्टडिक होना पड़ता है, आपके चलने फिरने में, टाइमिंग में, एक एक चीज में, क्यों नमाज का वक्त बताया गया, क्यों रोजे का वक्त बताया गया, क्यों हज का वक्त बताया गया, क्यों ज़कात का वक्त बताया गया, इस्लाम के तमाम अमाल टाइम पर क्यों हैं और मुसलमान बेटाइम क्यों हैं, क्यों है, और फिर चाहता है कामयाबी हो जाए, ये नहीं हो सकती, जो कामयाबी की जो मेयारात हैं आज की जो बहस हमारी, जो क्राइटेरिया ऑफ सक्सेस हैं, अगर पैरामीटर्स कहीं भी एक जगह रॉन्ग हुआ तो वो जो सक्सेस मिलने वाला नहीं है, कामयाबी मिलने वाली नहीं है, एक जगह भी उसूल टूटे तो कामयाबी मिलने वाली नहीं है, और इसके साथ कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, मौला अमीर अल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब अलैहि सलातु व सलाम, ये वसीयत में फरमाते हैं, ये सिर्फ वसीयत तुम्हारे लिए नहीं है, जिन जिन तक ये खत पहुंचे, ये वसीयत मौजूद है, शब जरबत, शब शहादत 21st जिल रमदान सन 40 हिजरी, इमाम की शहादत से पहले, मैंने पूरी 10 मजलिसें पढ़ी हैं इस साल रमदान में, इसी वसीयत को ऑनलाइन अगर हो तो देख लीजिए, इसमें मौला ने बेटा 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 होशियार बहुत अच्छी तरह से, अलैकुम कुरान बिल कुरान अल कुरान अल कुरान, दो मरतबा कहते हैं, यानी कुरान शुड बी टॉप ऑफ योर लिस्ट, सामने, जैसे इंसान अगर किसी, आजकल पहले क्या था, कंप्यूटर कोई अगर सॉफ्टवेयर हमने कंप्यूटर में डाला उसके साथ एक बुक आती थी, मैनुअल आती थी, आजकल मैनुअल नहीं आ रही है, सॉफ्टवेयर के साथ वहीं सॉफ्टवेयर के अंदर ही क्वेश्चन मार्क है, आप वहाँ जाइए, वहाँ जा करके मालूम कर लीजिए कि कहाँ आपका स्टक हो गए हैं, आपको गाइड करते चले जाएंगे, ये क्वेश्चन मार्क क्या है, या अली है, जब भी आप परेशान हो जाइए कहिए या अली, वो या अली है क्या, या अली यानी कुरान देखो,
सोर्स देखो, नतीजे देखो, उसके बाद समझ में आ जाएगा। तो आप लोग कोशिश करें कि जब कभी गोल मुअय्यन करें, सोर्स को मुअय्यन करें। सोर्स जो है हमारा कुरान है और अहले बैत अलैहिस्सलाम है। अगर हमने मेयार कामयाबी किसी एक चीज़ को करार दिया और वो कामयाबी तक नहीं पहुँचे, क्यों नहीं पहुँचे? मौला फरमाते हैं अल-कुरान अल-कुरान दो मरतबा, उसके बाद फरमाते हैं लौ तस्बिकुकुम अमलिन बिही गैरुकुम। कहीं ऐसा ना हो कुरान पर अमल करके तुम्हारा गैर आगे ना बढ़ जाए। यानी कुरान प्रिंसिपल्स है, एनीवन कैन अडॉप्ट दोज प्रिंसिपल्स, दोज पैरामीटर्स, वो लोग आगे बढ़ेंगे। चुनांचे आज दुनिया आगे बढ़ी कुरान के उसूलों को लेकर, दीन के उसूलों को लेकर। हम लोग दीन के उसूलों से हट गए। हज को जा रहा था मैं प्लेन में, एयर होस्टेस यूरोप से, व्हाट काइंड ऑफ रिलीजन इज दिस, दे आर डूइंग गोसल, दे आर डूइंग शावर इन द वॉशरूम। वो एहराम पे ना था, रास्ते में शावर। अरे शॉर्ट सर्किट हो सकता, पूरा प्लेन जल सकता है। कौन सा मजहब तुबा तुम्हारा, कौन सा दीन है? इतनी अकल नहीं है कि मुझे क्या वहाँ पर वजू कर भी नहीं सकते, मुश्किल से छोटी सी जगह है, एहराम पहन रहा है, दो चार लोटे अंदर डाल रहे हैं, पानी बह रहा है, किस दीन में है? इसलिए कि रिलीजन को हमने चंद चीज़ों में महदूद किया है, अक्ल हमारे साथ मौजूद नहीं है। बस मेरा बात ख़त्म हुई। कुरान को आगे बढ़ाइए, गोल को हाई करके। गोल हमारा रीचिंग टू द प्रॉक्सिमिटी ऑफ अल्लाह। अल्लाह ने रास्ता बताया है कुरान और अहले बैत, और स्ट्रगल परेशान मत हो जाइए, खुदा जो है आपके नतायज को देने वाला है। जैसे कि इमाम खमीनी रहमतुल्लाह ने एक जुमला कहा था, मौज़ब अमल हस्तीम मौज़ब नतीजे नीस्तीम। हमसे कहा गया अमल करो, अमल करना हमारी जिम्मेदारी है, नतीजे की जिम्मेदारी हमारी नहीं। कितना प्यारा जुमला है। एंड वी हैव टू एक्ट, डोंट वेट फॉर द रिजल्ट, एक्ट करो, इंशाल्लाह रिजल्ट भी यकीनन मिलेगा। सल्लल्लाहु अलैहि सलावात अल्लाह वअजल फर सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दुल्लाह وعلى الارواح التي حلت بفنائك وانا خد برحلك عليكم من السلام ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين। इस सलाम में एक सलाम जुदा है औलाद से, वो कौन है? अली इब्न अल हुसैन। वो कौन है? ये 18 साल जवान है। कौन है? ये हुसैन का बेटा अली अकबर है। जवानों, बुज़ुर्गों, खुदा जवानों को सलामत रखे, किसी के घर में जवानी का दाग ना दे। जवान बहुत अहम है। हज़रत अली अकबर की जवानी को समझना हो तो इस तरह से समझ सकते हैं, मौला इमाम हुसैन ने जब रुख़सत किया तो एक जुमला कहा, अल्लाहुम्मा कद बरज़ा, अल्लाहुम्मा शहद कद बरज़ा इलाहाउलाइल कौम खल्कन व खुल्कन व मंतकन बे रसूलक। परवरदिगारा तू गवाह रहना, अब मुझसे वो मेरा बेटा जुदा हो रहा है जो सूरत में, सीरत में, रफ्तार में, किरदार में हू बहू मेरे नाना जैसा था। परवरदिगार, मैं कभी मेरे नाना की ज़ियारत करना चाहता था, मैं इस मेरे बेटे को देख ले लेता। कितने खूबसूरत थे हज़रत अली अकबर। एक टुकड़ा मेरे पास है कि जब सरहाए शहदा कूफे में पहुँचे, एक औरत अली अकबर के सर के नीचे, जहाँ पर नैज़े पर अली अकबर का सर था, पहुँची, गोद को फैलाया, खुदाया अगर इसकी माँ दुनिया में है उसको उठा ले। इतना सही, इतना हसीन बेटा चला जाए और उसकी माँ जिंदा रहे। दुश्मन की औरत की निगाह में अली अकबर इतने हसीन हैं, 18 साल पालने वाली। अट्ठारह साल पालने वाली माँ बाप के जमा निगाह में कितने अजीम हैं अली अकबर।
تاریخ کہتی ہے کہ سب سے پہلے علی اکبر کو مولا نے چونکہ دنیا کے سامنے نمونہ بنانا پیش کرنا تھا، اپنے ہاتھوں سے امامہ باندھا، اپنے ہاتھوں سے ردا اڑائی اور کہا بیٹا جاؤ۔ علی اکبر گھوڑے کو ایڑ دینا چاہتے ہیں، ہاتھوں کو اٹھایا، پروردگار یہ میرا ہو بہو میرے نانا جیسا ہے، بھیج رہا ہوں تیری رضا کے لیے۔ علی اکبر چند قدم آگے بڑھے تھے، پیچھے سے آواز آئی، ولدی محلن محلا، میرے بیٹے ذرا کہا یہ جاتا ہے کہ امام صادق کے سامنے ذاکر پڑھ رہا تھا علی اکبر کے مذاہب کو، لوگ رو رہے تھے مگر مولا نے ایک جملہ ایڈ کیا، رو رہے ہو لیکن ایسے رو جیسے 18 سالہ جوان بیٹے کی لاش میں ماں روتی ہے۔ علی اکبر آگے بڑھے تھے، حسین نے کہا بیٹا آہستہ آہستہ۔ علی اکبر نے گھوڑے کو روکا، پیچھے پلٹ کر دیکھا، کیا دیکھا؟ حسین آہستہ آہستہ پیچھے آ رہے ہیں، قریب آئے، بابا آپ ہی نے تو بٹھایا تھا، آپ ہی نے تو بھیجا تھا، آپ ہی نے تو رخصت کیا تھا۔ دو جواب دیے، پہلا جواب کاش تم صاحب اولاد ہوتے، کاش تمہاری کوئی اولاد ہوتی تو سمجھتے کہ ماں کون جا رہا ہے۔ دوسرا جملہ کہاں، علی اکبر تم نہیں جا رہے ہو، میرا کلیجہ جا رہا ہے۔ اجرکم علی اللہ۔ میدان جنگ، علی اکبر نے رجس پڑی، مقابلہ کیا۔ ایک روایت میں ہے کہ علی اکبر پلٹ کر واپس آئے، علماء نے توجیہ کی ہے کیوں علی اکبر واپس پلٹ کر آئے، کیا ضرورت تھی، کیا سوال کیا؟ بابا کاش ایک گھونٹ پانی مل جاتا، جبکہ علی اکبر کو پتا تھا کہ پانی نہیں تھا، واپس آئے کیوں؟ پہلا جواب یہ دیا کہ باپ بیٹے میں اتنی محبت تھی، علی اکبر چاہتے تھے کہ آخری مرتبہ بابا کی زیارت کرے۔ دوسرا جملہ یہ کہ دنیا کو بتانا چاہتے تھے کہ پانی کا قطرہ وہاں پہ موجود نہیں تھا، بابا گو اگر پانی کا ایک گھونٹ مل جاتا۔ امام نے کہا کہ تم جانتے ہو پانی کا قطرہ نہیں ہے، ہاں تم اپنی زبان کو میرے دہن میں دے دو۔ علی اکبر نے زبان دی، فوراً کھینچ لیا، بابا آپ کا منہ تو مجھ سے زیادہ خوش کر۔ اجرکم علی اللہ۔ دوسری مرتبہ علی اکبر گئے، اکیلا، تلوار پہ تلوار، تبر پہ تبر، گرتے ہوئے علی اکبر نے انوکھا سلام کیا، اب تک یہ سلام کسی نے نہیں کیا تھا، ہر ایک کہتا تھا مولا ادرک نہیں، مولا سلام قبول کیجئے، تشریف لائیے، لیکن علی اکبر نے سلام کیسے کیا؟ علیکم منی السلام، عربی میں یہ سلام اس وقت کرتے ہیں جبکہ جواب کی امید نہ رکھتے ہوں، یہ کہہ رہے ہیں بابا مت آئیے، یہاں پر محشر کا مقام ہے، بابا یہاں نہ آئیے، یہاں تیر و تبل چل رہے ہیں۔ حمید ابن مسلم ایک رپورٹر کہتا ہے جب عباس نے آواز بلند کی تھی تو علی اکبر، امام حسین نے قبر کو کسا تھا، اب پکارتے جا رہے تھے تمہاری، اے علی عباس کمر ٹوٹ گئی تمہاری موت نے، اے تمہاری شہادت نے میری کمر کو توڑ دیا، لیکن جب علی اکبر کی آواز آئی حسین کربلا کی ریت پہ گر گئے، اٹھتے جاتے تھے، گرتے جاتے تھے، پکارتے تھے، پدر کو پسر نہیں آتا، جگر میں درد ہے، لخت جگر۔ اجرکم علی اللہ۔
ख्वाहिश होती है मुसलसल, मौलाना दो दिन बाकी हैं, रो नहीं सके, पुरसा नहीं दे सके, थोड़े मसाइब ज्यादा पढ़िए। अली अकबर के मसाइब पढ़ना आसान नहीं है, मुश्किल काम है। अजीजा ने गिरामी तारीख कहती हैं कि इमाम हुसैन ढूंढते जाते थे, ऐना अंता या अली, ए अली तुम कहाँ हो। जो कोई पूछता था क्या हुसैन ढूंढते हैं, तो रो के कहते थे आंखों का नूर। बस दो जुमले और खत्म दुआ। लुटी हुई वो कमाई बसत तलाश मिली। इमाम हुसैन अली अकबर के पास पहुँचे। खुदा किसी बाप को, ज़ईब बाप को जवान का ये आलम ना दिखाए। 18 साल जवान ज़मीन करबला को रगड़ रहा था। फ़वदा खद्दहु अला खद्द इब्ने, अपने गाल को अली अकबर के गाल पे रख दिया। बेटा आ गया, बेटा बेटा आ गया, बेटा। अली अकबर ने आंखें खोली, रीछ सफ़ेद है, कोहनियों से खून जारी है। समझ गए बाबा परेशान है। बाबा घबराइए नहीं, देखिए दादी आ गई, देखिए दादा आ गए, देखिए नाना आ गए। ना दादा, आप एक कौसर लाए हैं और कह रहे हैं अली अकबर तुम भी आओ, हम हुसैन का भी इंतजार कर रहे हैं। अजरकुम अल्लाह। बस दूसरा और आखिरी जुमला, खुदा किसी गम में न रुलाए। इमाम हुसैन ने बर्ची सीने से निकाली। अली अकबर इस दुनिया से गए, अली अकबर की लाश को उठाना चाहते हैं। कभी सीने की तरफ खींचते हैं तो पैर खत देते हैं, पैर की तरफ खींचते हैं तो सर खत देता है। सीने से सीना मिलाया, नजफ का रुख किया। बाबा खैबर का दरवाज़ा उखाड़ना आसान है, 18 साल माता में हुसैन।